राधे राधे भाइयों को। आज सुबह से अपने यहाँ बारिश हो रही है। हल्की बारिश के साथ साथ हवा भी काफ़ी तेज़ चल रहा था, तो जिससे गेहूँ, सरसों सब में बहुत नुकसान है, क्योंकि अभी सबकी लगभग लगभग सरसों पक कर तैयार हो चुकी है। और सामने आप गेहूँ भी देख सकते हैं, गेहूँ भी पक कर तैयार हो चुका है। और वो सामने एक जो हरा वाला गेहूँ दिख रहा है, उसमें काफ़ी नुकसान है, काफ़ी ज़्यादा फसल गिर चुकी है। बाकी लगभग लगभग सरसों किसी का कट रहा है, किसी का थ्रेसिंग चल रहा है। नुकसान बहुत ज़्यादा है। भगवान ना बरसें तो ज़्यादा ठीक है। बाकी आप सामने देख सकते हैं सूर्य भगवान भी निकल चुके हैं। अभी कल भी बारिश दिखा रही है, बाकी देखते हैं अगर भगवान बरसेंगे तो बहुत नुकसान होगा।